हेलो स्टूडेंट, आप सभी का स्वागत है ज्ञान ज्योति शॉर्ट हैंड क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट, सुबह से सारी शिफ्टें हो गई हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट की। मैं एक एक करके सारे शिफ्ट का रिव्यू तो आपको नहीं दे पाया। उसके पीछे कारण है बेटा कि जैसा कि बहुत पहले से पता है कि 8 घंटे का एक बैच चल रहा है एसएससी स्टेनो और इलाहाबाद ये भी चल रहा था, तो बच्चों पे बहुत ज़्यादा फोकस है। इसलिए बेटा आई एम सो सॉरी कि मैं एक साथ एक एक करके आपको रिव्यू नहीं दे पाया। तो चलिए कोई बात नहीं, हम सारे रिव्यू आपको एक ही वीडियो में दे देते हैं। एक ही वीडियो में हम आपको सारी शिफ्ट का निचोड़ बता देते हैं, कैसा रहा, कौन सी शिफ्ट, बच्चे कैसा करके, चलिए बताते हैं। ठीक है, तो देखिए यहां पर पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी सभी शिफ्टों को अरेंज कर लिया है। और पहली शिफ्ट में बेटा क्या है, पहली शिफ्ट में जब मैंने बच्चों से बात करी, ठीक है, तो एक्चुअल में जैसे मैंने आपको बताया कि मैं नहीं आपको बता पाया, पर यहां मैं आपको हर एक चीज बता देता हूं। बच्चे पेपर देने गए थे, ऑर्गेनाइजेशन टाइप का एक वर्ड इंग्लिश में बार बार रिपीट हुआ है, और ये केवल पहली ही शिफ्ट में नहीं आया है। जो लास्ट की शिफ्ट थी बेटा, फोर्थ शिफ्ट, वहां पर भी ऑर्गेनाइजेशन शिफ्ट वर्ड जो है देखने को मिला है। पहली शिफ्ट में भी रिपीट हुआ है और चौथी शिफ्ट में भी ये रिपीट हुआ है। ठीक है बेटा, और इसके बाद यहां पर कुछ वर्ड थे जैसे विद्यालय, आश्चर्य, प्रचार प्रसार, ऐसे वर्ड देखने को मिले हैं। तो जैसा मैंने बेटा आपको बताया था कल के वीडियो में कि आप बड़े वर्डों को ध्यान से लिखिएगा क्योंकि ऐसे वर्ड आने वाले हैं, ये मैंने आपको बता दिया था। वैसा ही पेपर यानी कि आपको टाइपिंग में मैटर मिला हुआ है। पहली शिफ्ट में कुछ ऐसे वर्ड दिखाई दिए हैं, ठीक है। सेकंड शिफ्ट में बताया बच्चों ने वर्ड बड़े थे, बड़े वर्ड आए हुए हैं, ठीक है। हिंदी का मैटर तो ठीक ठाक था, ओके था, लेकिन इंग्लिश का जो मैटर था उसमें वर्ड बड़े बड़े आए थे, मॉडरेट टाइप का सेकंड शिफ्ट में मैटर आया था। हिंदी में क्या था, प्रदूषण, प्रदूषण से रिलेटेड एक पैरा आया था सेकंड शिफ्ट में, उसी से रिलेटेड कि प्रदूषण से कैसे बचाना है, क्या नहीं करना है, ऐसे वर्ड यहाँ पर आए हुए। इंग्लिश की बात करें तो डेवलपमेंट, ठीक है, और ये लिखा हुआ है ट्रांसजेंडर और डिसअरेंजमेंट, कुछ इस तरह के 11-12 लेटर्स के वर्ड थे। तो मैंने आपको बेटा पहले बताया था कि आप बड़े वर्डों को बहुत ध्यान से करिएगा, छोटे छोटे वर्ड में आराम से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, यानी कि स्पीड से आप लिख लीजिएगा, पर इन पे ध्यान दीजिएगा। वहीं अगर हम थर्ड शिफ्ट की बात करें तो थर्ड शिफ्ट में थोड़ा सा बच्चों को परेशान होना पड़ा है। एक सेंटर में बहुत गड़बड़ी रही, कीबोर्ड को लेकर के बच्चों को बहुत इशू रहा, वहाँ पर बच्चों को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ा। तो मैंने आपको पहले बताया था अगर कीबोर्ड में प्रॉब्लम आती है या फिर कंप्यूटर में प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या करना है, अगर आपने किया होगा तो मे भी आपका टाइम बचा होगा, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम बच्चे को फेस करने को मिली है। फोर्थ शिफ्ट की बात करें तो यहाँ पर अगर हम देखें तो एनरोलमेंट, ऑर्गेनाइजेशन, बड़े वर्ड देखिए, यहाँ पे चौथी शिफ्ट हो, तीसरी हो या दूसरी, पहली, कोई भी शिफ्ट की बात करें तो इंग्लिश के वर्ड बड़े थे, ठीक है। बड़े शब्दों का समूह, कम से कम ऐसे वर्ड क्या थे कि 12 से 15 बार बड़े शब्द आए हैं, ठीक है। वहां पर बच्चों को कुछ परेशानी हुई कि उन्होंने कहा, किन्हीं बच्चों ने कहा कि हमें टाइपिंग करने में थोड़ा सा समय लगा, कुछ लोग एक्यूरेट टाइम पर टाइप कर पाए और सबमिट हो गया। वहीं पर अगर हम कुछ बात करें तो बच्चों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, कुछ बच्चों ने 3 मिनट पहले, 4 मिनट पहले ही टाइपिंग अपनी पूरी कर ली थी, ठीक है। यहाँ फोर्थ शिफ्ट में बेटा एक चीज और देखने को मिली है कि विसर्ग वाले शब्दों का प्रयोग बहुत हुआ है, हलंत शब्दों का प्रयोग बहुत हुआ है, ऐसे भी शब्द आए हैं। तो इस तरह का कुछ वीडियो जो मैंने बनाया है आप लोगों के लिए कि सभी जो शिफ्ट थी वो एक ही साथ में आपके लिए लेकर आ गया हूं कि बार बार आपको एक एक वीडियो करके ना देखना पड़े, और सभी बच्चों से पूरी जानकारी लेने के बाद मैंने आपको ये वीडियो बनाया। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा बेटा कि टाइपिंग हमें कैसे करनी है, कैसे तैयारी करनी है आगे वाले एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये एक टाइपिंग का तरीका वहां पर इस बार यूज किया गया है, ठीक है। बच्चों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, वहां पर जो रिजल्ट भी है मुझे लगता है कि बहुत अच्छा आएगा, क्योंकि फर्स्ट
सेकेंड और फोर्थ शिफ्ट में जो भी बच्चे गए हुए थे, ठीक है, उनका टाइपिंग समय से हो गया, बच्चों ने टाइपिंग को आराम से करने के बाद मैच भी कर लिया था कि कोई गलती ना हो, ठीक है। लेकिन थर्ड शिफ्ट में बच्चों को एक सेंटर में प्रॉब्लम हुई। वहीं पर अगर हम दूसरे सेंटर की बात करें तो सेम जैसा कि फर्स्ट सेकंड शिफ्ट में था वैसा ही वहां पर भी था। सो आई होप कि आपको जानकारी पसंद आई होगी। और भी ऐसे वीडियोस को देखने के लिए ज्ञान ज्योति शॉर्ट हैंड क्लासेस के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, जल्दी से बेल आइकन पर प्रेस कर ले, क्योंकि अब जितनी भी वीडियो आपके पास आ रही हैं वो सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट सिर्फ देखने के लिए ही नहीं है, जो भी रिजल्ट होंगे, जो भी आपके पास मैटर मिलने वाला है, वो सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बच्चों से बात करेंगे, देखेंगे जब बच्चे कोचिंग पे आ जाएंगे, कल उनसे बात करके आपको और जानकारी देंगे। तब तक जुड़े रहें ज्ञान ज्योति शॉर्ट हैंड क्लासेस के साथ। थैंक यू स्टूडेंट, जय हिंद।